आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके इंस्टाग्राम में कॉल की आवाज़ नहीं आ रही है, कॉल आने पर आपको साउंड आवाज़ नहीं आती है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप ओपन करिए। ओपन करने के बाद नीचे राइट साइड में आपका प्रोफाइल फ़ोटो आएगा या फिर गोल सा आइकन आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद अब ऊपर राइट साइड में ये जो 3 लाइन आ रही हैं, इन 3 लाइन पे क्लिक करिए। उसके बाद सेटिंग्स एंड प्राइवेसी आएगा, तो इस पर क्लिक करिए और इस पर अब क्लिक करने के बाद आएगा नोटिफिकेशंस, तो नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आएगा पॉज ऑल। अगर आपके फ़ोन में पॉज ऑल ऑन है तो इसे बंद करिए। इसे बंद करने के बाद नीचे आएगा मैसेजेस एंड कॉल्स, तो मैसेजेस एंड कॉल्स पे क्लिक करिए। उसके बाद अगर आपका कोई नोटिफिकेशन यहाँ पे ऑफ है तो नीचे ऑन आएगा, तो ऑन पे क्लिक करिए। इसी तरीके से ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए और नीचे आइए। नीचे आकर आएगा वीडियो चैट्स। अगर आपका वीडियो चैट्स ऑफ है तो नीचे फ्रॉम एवरीवन आएगा, इसे सेलेक्ट करिए। नीचे रूम्स आएगा, अगर आपका ऑफ है तो फ्रॉम एवरीवन सेलेक्ट करिए। ये सेलेक्ट करने के बाद अब सबसे नीचे आइए। सबसे नीचे आकर आएगा एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग्स, तो यहाँ पे इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपके फ़ोन में आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन, तो अगर आपका ये बंद है तो इसे ऑन करिए। इसे ऑन करने के बाद ये जो नीचे नोटिफिकेशन आ रहे हैं, ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए। इसी तरीके से अलाउ प्लेइंग साउंड ऑन करिए, वाइब्रेशन ऑन करिए, परमानेंट नोटिफिकेशन ऑन करिए। ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करने के बाद यहाँ से बाहर आइए। अब अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। उसके बाद नीचे आकर आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आइए। नीचे आकर आएगा DND डू नॉट डिस्टर्ब। अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो इसे बंद करिए। इसे बंद करने के बाद अब चेक करिए इंस्टाग्राम पे कॉल आने पर आपको आवाज़ आ रही है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।